अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू करते हैं अल्लाह के। हम जा रहे हैं अपनी दोबारा कंस्ट्रक्शन साइट जमजमा हमारे साथ में। तेरी वीडियो ही बनाता हूँ आज मैं।
आगे अपनी कंस्ट्रक्शन साइट पे और देख सकते हैं ये सीढ़ी भी आ गई, उतार रहे हैं। वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से हम भी खैर वफियत से हैं। चलते हैं आगे। आज हमने जल्दी छुट्टी कर ली और जा रहे हैं घर की तरफ। हमारे साथ रहें। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। हम चलते हैं घर की तरफ, हमारे साथ रहें, आगे बढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक। देख सकते हैं ये लियारी एक्सप्रेस वे जो भुट्टू शहर है, भुट्टू के नाम से मशहूर हो गया। अब ये हम जा रहे हैं वापस। घर से आए थे, घर से वापस गए थे हम कुरंगी काम की तरफ, तो काम था हमें। अभी हम जा रहे हैं वापस। हमारे साथ रहें। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो। चलते हैं आगे, हमारे साथ रहें। जैसे कि आपने आज हमारा व्लॉग देखा, तो आज का हमारा व्लॉग इतना ही। मिलते हैं एक और अच्छे व्लॉग के साथ। तब तक के लिए